फ्रिज वर्सेस वॉशिंग मशीन। मैं हूँ फ्रिज और मैं हूँ वॉशिंग मशीन। मुझे पसंद करते हो तो लाइक और सब्सक्राइब करो। चलो देखते हैं कौन जीतता है। मेरा काम है सब्जियों और खाने वाली चीजों को ठंडा बनाए रखकर उनको खराब होने से बचाना। मेरा तो काम है रगड़ रगड़ के धोना कपड़ों को। मैं इलेक्ट्रिसिटी खा के जिंदा रहता हूँ। अरे भाई मैं भी इलेक्ट्रिसिटी खा के जिंदा रहता हूँ। सेम सेम यार। अगर मेरे अंदर कोई भी इंसान गलती से भी घुस जाए तो कड़कड़ाती हुई ठंडी में हाइपोथर्मिया की वजह से वो अपना दम तोड़ देगा। वहीं अगर कोई भी इंसान मेरे अंदर घुस जाए तो ज्यादा कुछ नहीं, सबसे पहले तो उसकी धुनाई होगी साबुन लगा के। इसके बाद उसके हड्डियों के चीथड़े उड़ेंगे और काफी दर्द सहने के बाद लास्ट में भगवान को प्यारे हो सकते हैं।